हे गाइस, वेलकम टू शेरिस कुकिंग विंडो। आज हम बनाएंगे इंस्टेंट कंडेंस मिल्क, वो भी 3 सिंपल स्टेप्स में। कंडेंस मिल्क से आप बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स के डेजर्ट्स बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बाजार जैसा कंडेंस मिल्क हम घर पर रेडी करेंगे। कंडेंस मिल्क बनाने के लिए हम लेंगे 1 कप मिल्क पाउडर, ये 100 ग्राम्स है, हाफ कप पाउडर्ड शुगर, 1 टेबलस्पून घी, आप बटर भी यूज कर सकते हैं, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून कॉर्नफ्लावर और 1 कप पानी। इसी तरह की और रेसिपीज देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन के थ्रू आप मेरी लेटेस्ट वीडियोस आसानी से देख सकें। स्टेप 1, बाउल में ऐड करेंगे 1 कप मिल्क पाउडर, शुगर, कॉर्नफ्लावर, बेकिंग पाउडर, घी। इसकी जगह आप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे आधा कप पानी। पहले आधा कप पानी ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और जितनी ज़्यादा ज़रूरत होगी उतना पानी और ऐड करेंगे। इसे अच्छे से विस्क करेंगे ताकि बैटर में लम्स ना हो। बैटर अभी बहुत थिक है तो इसमें हम हाफ कप पानी और ऐड करेंगे। आप थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें। इसे अच्छे से विस्क करेंगे ताकि इसमें लम्स ना हो। ये देखिए बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको कुक करेंगे। नाउ सेकंड स्टेप, बैटर को हम कढ़ाई में डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। इसे हाई फ्लेम पे 2 मिनट के लिए हम कुक करेंगे। कॉन्टिन्यूसली हम इसे स्टर करते रहेंगे। गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है और इसे हम सिर्फ 2 मिनट के लिए ही कुक करेंगे। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव करके भी कुक कर सकते हैं। आपको इसे 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव करना होगा। देखिए बैटर में बॉईल आने लग गया है। इसी तरीके से हम इसे कॉन्टिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। साइडों से बिल्कुल भी नहीं लगने देना। इसे हम अच्छे से हिलाते हुए कुक करेंगे। 2 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। देखिए कंडेंस मिल्क अभी हमारा ज़्यादा गाढ़ा नहीं हुआ है। थर्ड स्टेप, हम इसे आधे घंटे के लिए ठंडा होने देंगे। जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा ये और गाढ़ा हो जाएगा। आधे घंटे के लिए कंडेंस मिल्क को मैंने ठंडा होने दिया था और अब देखिए ये कितना ज़्यादा थिक हो गया है। इसे आप कांच की बोतल में फ्रिज में स्टोर करें और जब भी आपको कोई स्वीट्स डेजर्ट बनाना हो तो आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। होममेड कंडेंस मिल्क हमारा रेडी हो चुका है। कंडेंस मिल्क से बनने वाली रेसिपीज़ का लिंक मैं कार्ड में और डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ देख सकते हैं। घर पे बना कंडेंस मिल्क बिल्कुल फ्रेश होता है और एकदम प्योर होता है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ जाएगी, जिससे आप मेरी वीडियोज़ आसानी से देख पाएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।